आज के शोरा इकराम समाज में दबे सहमे कुचले हुए लोगों की आवाज बनकर बोलते हैं, और शायर शेर कहता है कि जो देखता हूँ वही बोलने का आदि हूँ। एक गजल का फनकार कहता है कि जो देखता हूँ वही बोलने का आदि हूँ। मैं अपने शहर का सबसे बड़ा फसादी हूँ। हाजरी निगरामी गजल लबो रुखसार से खेलने का भी नाम है, गजल महबूबा से गुफ्तगू करने का भी नाम है, गजल मजलूमों की आवाज उठाने का भी नाम है। आइए भूख के एहसास को शेर व सुखन तक ले चले, अब गजल को मुफलिसों की अंजुमन तक ले चले, और जो गजल माशूक के जलवों से वाकिफ हो चली अब उसे बेवा के माथे की शिकन तक ले चले। मेरी जमीन का एक शहजादा जिसे हम अरफात जमाल के नाम से जानते और पहचानते हैं, मैं गुजारिश कर रहा हूं कि पहली मर्तबा वो भी अपना कलाम पेश करेगा। मैं गुजारिश कर रहा हूं कि वो माइक पर तशरीफ लाए और हमारे गजलिया दौर का आगाज करें। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैं चार में शेर से अपनी बात की शुरुआत करता हूं, बतौर खास मुलाहिजा कर रहे हैं कि चाकू है जिगर फिर भी आए है रफू करके। आए हाय हाय क्या कहने। चाक है जिगर फिर भी आए है रफू करके, जाएंगे हकीकत से तुमको रूबरू करके, जाएंगे हकीकत से तुमको रूबरू करके। प्यार की मलिस से और मिसाल क्या होगी, हम नमाज पढ़ते हैं गंगा में वजू करते, हम नमाज पढ़ते हैं गंगा में वजू करके। हाय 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 क्या ही कहने भाई, वाह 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 वाह। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का जो हमारे डाइस पर यहाँ पर बैठे हुए हैं शायर लोग, बहुत शुक्रिया। नाम तो नहीं जानता हूँ मगर मैं शायर तो बोल सकता हूँ। सही बात है, बहुत उम्दा पढ़ रहे हैं आप, पढ़ते रहिए माशाल्लाह, बहुत उम्दा पढ़ रहे हैं। ये शेर फिर से पढ़ दीजिए। नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है, नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है, तुझे अपनाओ तो मुझसे जमाना रूठ जाता है। मोहब्बत मोहब्बत पढ़ने लिखने में बहुत आसान है, लेकिन मोहब्बत को निभाने में पसीना सूख जाता है। बहुत शुक्रिया आमिर भाई, बहुत शुक्रिया आमिर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे जितने भी कमेटी के सदस्य हैं उनका भी बहुत शुक्रिया। कि मेरा मशकन मेरी जन्नत को सलामत रखना, कि मेरा मशकन मेरी जन्नत को सलामत रखना, मेरे मौला मेरे भारत को सलामत रखना, कि मेरा मशकन मेरी जन्नत को सलामत रखना, मेरे मौला मेरे भारत को सलामत रखना। सोचता हूँ तो मेरी आँख छलक जाती है, मुल्क शहरों का रिश्ता बड़ा जज्बाती है, मेरे आका ने मदीने में कहा था ये कभी, हिंद की समत से एक ठंडी हवा आती है, इस पाकीज़ा मोहब्बत को सलामत रखना, मेरे मौला मेरे भारत को सलामत रखना। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे गुड्डू भाई का, बहुत बहुत शुक्रिया। कि मेरा मशकन मेरी जन्नत को सलामत रखना, मेरे मौला मेरे भारत को सलामत रखना, कि मेरा मशकन मेरी जन्नत को सलामत रखना, मेरे मौला मेरे भारत को सलामत रखना। अस्सलाम अस्सलाम।